instead of five, we could have, you know, you make, we. Yeah, but the point is that when the talent is the greatest talent ever in a reality show, and I can say that with authority because I've done 11 shows, and all have been very, very successful. So this is by far one of the most successful seasons I've seen. After that Rosy Roti season, which I did for Saregama again for Zee. So when you have such great talent, how can you just eliminate them without, just because someone has to go? Sometimes rules need to change because the talent is such great talent, and there, like I told you earlier, that we have so many messages coming that there are some people who still believe that you know, there are some children who have not been able to get a chance to audition because thousands of people from every city have tried, and then they are beautifully being groomed, and they really want to be, I mean, they want to be really groomed to the next level. That's why they are doing it, and the audience is liking it. And of course, some people might have a point of view, and a point of view is always there in any debate in life, and we would only say that it's firstly, people that appear on reality shows or host reality shows should be disqualified from this topic because it's hypocrisy. Secondly, I would just like to say that please give the kids some credit. They are much smarter, much more hardworking than we think they are. You know, all this pressure and all, they are not at all pressurized. They are far more intelligent and far more capable. Jitna hum unko de rahe hain na, wo usse bhi zyada handle kar sakte hain. Mujhe कभी कभी मैं बड़ा स्टूपिड फील करता हूँ जब मैं इन बच्चों के साथ हैंग आउट करता हूँ और उनकी म्यूजिकल नॉलेज इस एज में जब देखता हूँ, आई एम अमेज्ड. आई एम लाइक कि ये कैसे कर रहे हैं, इनके पास कोई फ्रीक जेनेटिक्स हैं? बट दिस इज द जनरेशन, दे आर ऑल सो फोकस्ड, सो हार्ड वर्किंग एट अ टेंडर यंग एज, एंड दे वॉन्ट दिस, दे आर हंग्री फॉर दिस कॉम्पिटिशन टू लर्न. सो वी आर नॉट गिविंग देम एनीथिंग दैट दे आर नॉट केपेबल ऑफ. ट्रस्ट मी, वी लव देम टू डेथ. हमारे सारे जजेस, ज्यूरी मेंबर्स, दे ट्रीट देम एज इफ दे आर आवर चिल्ड्रन. प्रेशर तो फील हो गई है, जैसे मेरी बेटी है तो ना उसको वो हमेशा ये फील करती रहती है, पापा उसने ना वो इतना स्मार्ट है, वो ये कर रहा है तो मुझे ये करना चाहिए. तो अगर मैं ये सोचूं कि वो प्रेशर फील कर रही है, मैं उसको नहीं पढ़ाता हूँ, रहने छोड़ दो, तो क्या होगा बताइए? मैं पढ़ाना छोड़ दूँ उसको? तो ये कहने का मतलब है कि बच्चे थोड़ा प्रेशर अगर फील करते होंगे तो वो उसमें ग्रो करते हैं, वो उस प्रेशर में ग्रो करते हैं और कई चीज़ों में वो हमसे बेहतर हो जाते हैं, एंजॉय करते हैं. जैसे कि आप जयेश कुमार को ले लो, जयेश को पूरी दुनिया जानती है आज, वो इतनी उसके बच्चे के अंदर एनर्जी है कि हम सब लोग कभी कभी ना थक हार के बैठ जाते हैं कि अरे यार क्या करेंगे, लेकिन वो एकदम ऐसा डटा रहता है और उसका प्रेजेंस ऑफ माइंड क्या उसके अंदर एक कमाल की ऊपर वाले की चीज़ है. तो अगर ये प्रेशर अगर वो बच्चा फील करता है और ग्रो कर रहा है, found those five who are better than all the eliminated kids out of the biggest and the most tiring audition, and that's why the most tiring audition, because we had to find not the above average or the great singers, we had to find someone who could compete with these greatest singers. So the point of view of the audition was exactly what your question is. बहुत ही आ रहे हैं, हर जगह से आ रहे हैं, मुझे नहीं लगता, मुझे लग रहा है कि हर जगह से प्लेटफॉर्म मिल रहा है और गुजरात से भी मिल रहा है और हिंदुस्तान के हर कोने से. पत बरसा देना तू, सावन आया है, तेरे और मेरे मिलने का मौसम आया है. सबसे छुपाने तुझे सीने से लगाना है, प्यार में तेरे हद से गुजर जाना है. इतना प्यार किसी पे पहली बार आया है. बदलाव आया है तो ये सब इसलिए होता है क्योंकि उनको सही मार्गदर्शन मिल रहा है, उनको सही ग्रूमिंग मिल रही है, उनको सही शिक्षा मिल रही है म्यूजिक की, तो उसकी वजह से वो इतने कमाल हो गए हैं. और मैं समझता हूँ कि जितने पांच जो अभी ये हमारे तूफान आए हैं, ये किस लेवल पर जाएंगे, क्योंकि इनको कॉम्पीट करना है इनके साथ में, हमारे भूकंप के साथ में. तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी, तुम्हें दिल लगी
पड़ेगी मोहब्बत की राह हमें करके देखो जमाने को अपना बना करके देखा जमाने को अपना बना करके देखा हमें भी तो अपना बना करके देखो भीगी भीगी सड़कों पे मैं तेरा इंतज़ार